हेलो एवरीवन, मैं हूं कृतिका और आज हम बनाने वाले हैं ब्रेड स्टिक। ब्रेड स्टिक को आप बेक भी कर सकते हैं और डीप फ्राई भी कर सकते हैं। दोनों तरीके से आप इसको बना सकते हैं। स्टोर करके एयरटाइट कंटेनर में रख लें और टी टाइम स्नैक की तरह इंजॉय कर सकते हैं। तो रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो ब्रेड स्टिक बनाने के लिए आपको इन सब इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। इसकी लिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वो चेक कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो हम लगा लेते हैं सबसे पहले इसका आटा। 2 कप आटा लिया है, गेहूं का आटा है ये। इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा नमक और 1 से 1.5 चम्मच सेसमे सीड्स यानी कि तिल। उसके बाद यहाँ मैं डालूंगी आधा कप मैदा। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कुछ भी चीज़ सेपरेट नहीं रहनी चाहिए। आटा और मैदा आपस में अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। अब लीजिए, यहाँ हमने डाल दिया 1/4 कप तेल और तेल और आटे को अच्छे से आपस में मिक्स कर लें। तेल का पार्ट यहाँ पे स्किप ना करें, क्योंकि अगर आप तेल स्किप कर देंगे तो जो ब्रेड स्टिक है वो खस्ता नहीं बनेगी, हार्ड हो जाएगी बहुत ज़्यादा। तो तेल इतनी ही क्वांटिटी में डालें और अच्छे से मिक्स करें। ये देखिए, यहाँ पे आप हाथ में इस तरह से उठा के देखेंगे तो इस तरह से बाइंड होना चाहिए। तो इतनी क्वांटिटी में आपको ऑयल डालना ही डालना है। अब थोड़ा थोड़ा पानी करके डालेंगे और इसका हमें एक डो टाइप का बनाना है। सारा पानी एक साथ ना ऐड करें, थोड़ा थोड़ा डालें और आटे को अपने आपस में इस तरह से इकट्ठा करें। जब थोड़ा सा आटा इकट्ठा हो जाए उसके बाद थोड़ा और पानी डालें और एक डो बना के तैयार कर लें। तो देखिए, ये आटा लगा लिया है मैंने। यहाँ पे मैंने टोटल 1 कप और 2 टेबलस्पून पानी का यूज़ किया है। जब आटा लग जाए उसके बाद भी हमें 2 से 3 मिनट तक आटे को गूंदना है, ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। जो आटा लगाएंगे हम, ये बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। देखिए, इस तरह से कुछ होना चाहिए ये। अब हाथों में लेंगे थोड़ा सा ऑयल और ऑयल से आटे को कवर कर देंगे। इससे क्या होगा ना, आटा जो है वो ड्राई नहीं होगा। इसके बाद इसको एक कपड़े से कवर करके इसको 15 से 20 मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे। 15 से 20 मिनट हो गए हैं। इसको चेक कर लेते हैं। इसको लेंगे फिर से एक बार 2-3 मिनट के लिए इस तरह से गूंद लेंगे। अब आटे को 4 भाग में तोड़ लें। अब ले लेंगे चकला बेलन। इसको ऑयल से थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे। एक पोर्शन उठाएंगे और बेलन की हेल्प से इसको 15 से 20 सेंटीमीटर के डायमीटर में बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा मोटा आपको इसको नहीं रखना है, मीडियम थिकनेस होनी चाहिए। अगर ये नीचे स्टिक होने लगे तो थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको ग्रीस कर लें और फिर बेल लें। सूखे आटे की हेल्प से इसको ना बेलें। ये देखिए, यहाँ पे बेल के रेडी कर लिया है मैंने। अब इसको 1-1 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे इस तरह से कट कर लेंगे। अब सेंटर से कट कर देंगे। अब एक पोर्शन उठाएं, हाथों के बीच में इस तरह से रब करें और थोड़ा सा बीच से प्रेस कर दें। इसी तरह से सारी हम बना के रेडी कर लेंगे। तो देखिए, यहाँ पे ये ब्रेड स्टिक फ्राई होने के लिए रेडी हैं। तो चलिए चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस में। अब एक कढ़ाई में तेल गरम कर लें। तेल गरम हो चुका है, टेस्ट कर लेते हैं इसको। थोड़ा सा डो डाल के देखेंगे तो ये अचानक से उठ के ऊपर आएगा, इसका मतलब तेल सही गरम है। अब ये ब्रेड स्टिक उठा के इसमें डाल दें। ढेर सारी ब्रेड स्टिक एक साथ डाल दें ताकि ऑयल का टेम्परेचर जो है वो ड्रॉप हो जाए। ब्रेड स्टिक डालने के बाद गैस का फ्लेम को कर दें लो टू मीडियम
और लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे पकाना है, वरना क्या होगा, ब्रेड स्टिक ऊपर से तो पक जाएगी लेकिन अंदर से अच्छे से नहीं सिकेगी, कच्ची रह जाएगी। तो ये सारी ब्रेड स्टिक डाल दी है मैंने। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको कुक करना है आपको। जब एक साइड से हल्का ब्राउन हो जाए तो इसको पलट दें और अच्छा सा सुनहरा ब्राउन कलर आने तक इसको फ्राई कर लें। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे नाइस लाइट गोल्डन ब्राउन कलर। निकाल लेंगे इसको एक टिश्यू पेपर पे ताकि एक्स्ट्रा जो ऑयल है वो निकल जाए। तो ये फ्राइड ब्रेड स्टिक हमारी बनके रेडी है। इसको बेक करने के लिए एक ओके ट्रे पे इस तरह से ब्रेड स्टिक को सेट कर लें। ओवन को 180 डिग्री सेल्सियस पे प्री हीट करें और 15 से 20 मिनट के लिए इसको बेक कर दें। तो डिलीशियस सी ब्रेड स्टिक बनके तैयार है। आप खुद ही देख सकते हैं, सुन सकते हैं कि कितनी डिलीशियस बनी है ये। तो रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।